ये बेड आपकी जान बचा सकता है। दरअसल ये है अर्थक्वेक प्रूफ बेड, जिसे इस तरह डिजाइन किया गया है कि जैसे ही भूकंप आए वैसे ही इसके सेंसर्स एक्टिवेट होकर इस पर सो रहे इंसान को अंदर लेकर दरवाजा बंद कर दे, ताकि बंदा भूकंप से बच जाए। साथ ही स्टील से बने इस बेड में आपको कुछ दिनों का खाना, पानी, ऑक्सीजन और दवाइयाँ भी मिल जाती है। और इसकी मजबूती पर तो बिल्कुल शक मत करना, क्योंकि ये बड़े से बड़े भूकंप को भी आसानी से झेल लेगा। ऐसा कहना है इसे बनाने वाले चाइनीज इन्वेंटर का।